भाई की आंखों में खोकर। राहुल, मैं हर बार अपना दिल फिर से पाती हूँ। तेरी बाहों में छुपकर मुंबई की बारिश भी ठंडी लगने लगती है। तेरा स्पर्श, तेरी हंसी, तेरी परवाह, सब कुछ मुझे जीना सिखा देता है। राहुल, तू मेरा भाई है, लेकिन मेरी दुनिया भी है। मेरा नाम शिवानी है। मैं 20 साल की हूँ और मुंबई में रहती हूँ। मेरा छोटा भाई राहुल 19 साल का है। हम दोनों मम्मी पापा के साथ एक छोटे से 2 BH के फ्लैट में रहते हैं। मम्मी पापा ज्यादातर दिन ऑफिस और बिजनेस के चक्कर में बाहर रहते हैं, इसलिए हम दोनों ही ज्यादातर समय साथ बिताते हैं। ये कहानी हमारी है, भाई बहन से ज्यादा, 2 दोस्तों, 2 दिलों की, जहां प्यार की लकीरें रिश्तों की दीवारों से टकराती हैं, लेकिन हम कभी भी उस लाइन को पार नहीं करते, सिर्फ दिलों की धड़कनें सुनते हैं। बारिश की वो पहली शाम, एक शाम भारी बारिश हो रही थी। मैं कॉलेज से भीग कर आई थी। राहुल घर पर ही था। उसने गेट खोलते ही मुझे देखा और हंस पड़ा। दीदी, तुम तो पूरी भीगी हो। उसने तौलिया लाकर मेरे सिर पर रख दिया। उसके हाथ मेरे बालों में धीरे से घूमे। कुछ पल के लिए हम दोनों की नजरें मिली। मुंबई की बारिश की ठंडी हवा के बीच भी उसके स्पर्श से गर्माहट महसूस हुई। राहुल, चाय बना देना, मैंने शर्माते हुए कहा। हम दोनों बालकनी में बैठे चाय पी रहे थे। बारिश की बूंदें गिर रही थीं। राहुल ने अपनी जैकेट मेरे कंधों पर डाल दी। ठंड लग जाएगी दीदी को। उस रात हम देर तक बातें करते रहे। उसने मुझे अपनी नई क्रिकेट ट्रेनिंग की कहानियां सुनाई। मैंने अपनी कॉलेज की फ्रेंड्स की। हंसते हंसते हम एक दूसरे के इतने करीब आ गए कि उसके कंधे से मेरा सिर टिक गया। उसकी सांसें मेरे बालों पर पड़ रही थीं। दिल की धड़कन तेज हो गई, लेकिन हमने कुछ नहीं कहा, सिर्फ चुपचाप महसूस किया। दोस्ती से प्यार तक का सफर। दिन बीतते गए। राहुल अब मेरे हर छोटे बड़े काम में साथ रहने लगा। सुबह कॉलेज छोड़ने जाता, शाम को लेने आता। जब मैं बीमार हुई तो रात भर मेरे सिर पर हाथ फेरता रहा। दीदी, मैं हूं ना, चिंता मत करो। एक दिन मैंने उसे गुस्से में कहा, तुम्हें मेरी इतनी परवाह क्यों है? राहुल ने मेरी आंखों में देखकर कहा, क्योंकि तुम मेरी दुनिया हो शिवानी। भाई होने से ज्यादा कुछ और भी। उस दिन पहली बार हमने एक दूसरे को गले लगाया। लंबा गहरा गले लगाया। उसके सीने से मेरी धड़कन सुनाई दे रही थी। हम देर तक ऐसे ही खड़े रहे। कोई गलत काम नहीं, सिर्फ दिलों का मिलना। समंदर किनारे की शाम। एक वीकेंड हम दोनों चर्च गेट के समंदर किनारे गए। सूरज ढल रहा था, लहरें आ रही थीं। राहुल ने मेरे हाथ में हाथ डाला। दीदी, अगर हम भाई बहन ना होते तो? मैंने शर्मा कर कहा। तो क्या होता राहुल? उसने मुस्कुराते हुए मेरे माथे पर हल्का सा किस किया। तो मैं तुम्हें रोज कहता कि तुम कितनी खूबसूरत हो। हम हाथ में हाथ डाले समंदर किनारे घूमे। हवा में उसके परफ्यूम की खुशबू आ रही थी। मैंने अपना सिर उसके कंधे पर टिका दिया। वो रुक गया। मेरे चेहरे को दोनों हाथों में लिया और आंखों में देखा। हमारी सांसें एक हो गईं, लेकिन हम रुक गए। सिर्फ नजरों से ही सब कह दिया। घर की छोटी छोटी पल। रात को जब मम्मी पापा सो जाते, हम छत पर बैठकर गाने सुनते। राहुल कभी मेरे बालों में उंगलियां फेरता, कभी मेरे हाथ थाम लेता। एक रात बिजली चली गई। अंधेरे में हम दोनों सोफे पर बैठे थे। उसने मुझे अपनी गोद में सर रखने को कहा। मैंने रख दिया। उसके दिल की धड़कन मेरे कान में गूंज रही थी। शिवानी, मैं तुमसे बहुत प्यार करता हूँ, उसने फुसफुसाया। मैं भी राहुल, लेकिन हम, पता है, फिर भी ये प्यार सच्चा है। उस रात हम सिर्फ गले लगे रहे। कोई गलत काम नहीं, सिर्फ भावनाओं का सैलाब, जलन और समझ। एक दिन मेरे कॉलेज का एक लड़का मुझे घर छोड़ने आया।
राहुल ने देख लिया, उसकी आंखों में जलन थी। शाम को उसने मुझे बुलाया। शिवानी। वो कौन था? मैंने हंसकर कहा। जलन हो रही है क्या? राहुल ने मुझे दीवार से सटाकर खड़ा किया, बिना कोई गलत स्पर्श, और बोला, हाँ, क्योंकि तुम मेरी हो। उसकी आंखें गुस्से और प्यार से भरी थीं। मैंने उसके गाल पर हाथ रखा। राहुल, मैं सिर्फ तुम्हारी हूं, दिल से। हमारी अनकही कहानी। दिन बीतते गए। हमारी दोस्ती प्यार में बदल चुकी थी, लेकिन हमने कभी उस लाइन को पार नहीं किया। सिर्फ छोटी छोटी खुशियां, साथ में खाना बनाना, साथ में मूवी देखना, बारिश में भीगना, छत पर बातें करना। राहुल अब मेरे लिए गाने लिखता, मैं उसके लिए स्पेशल डिनर बनाती। हम दोनों जानते थे कि ये रिश्ता समाज के सामने नहीं आ सकता, लेकिन हमारे दिलों में ये सबसे खूबसूरत था।